Namaskar, I am Anand and you are watching Join for Education. Today I am going to answer the questions of sound. This is the 12th chapter of class 9. This test paper has 15 questions. Let's see answer of the question. On the request of the student, I am going to use both Hindi and English languages during the answer of the question. तो नमस्कार, मैं हूं आनंद और आप देख रहे हैं जॉइन फॉर एजुकेशन। आज मैं साउंड नामक चैप्टर के टेस्ट पेपर का चैप्टर वाइज टेस्ट पेपर में प्रश्नों को उत्तर करने जा रहा हूं। आइए पहले प्रश्न को देखते हैं। आई एम गोइंग टू रीड द फर्स्ट क्वेश्चन। द फ्रीक्वेंसी ऑफ ए विजिबल लाइट ऑफ वेवलेंथ 600 नैनोमीटर इज a speed of light 3 into 10 to the power 8 meter per second. Here 1 nanometer equal to 10 to the power minus 9 meter. This question carry 1 mark. Question number 1 has 4 options A, B, C, D. Out of these 4 options, one option will be correct. तो hope that there is no problem to understand the question. Question को समझने में कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा। इस क्वेश्चन में the frequency of the visible light of the wavelength 600 नैनोमीटर इज। इस क्वेश्चन में फ्रीक्वेंसी पूछा जा रहा है। व्हाट इज द वैल्यू ऑफ एफ, वेलोसिटी ऑफ द लाइट या स्पीड ऑफ द लाइट यहाँ पर गिवन है। तो वी रिकॉल द फार्मूला v इक्वल टू एन लैम्बडा। लैम्बडा इज गिवन हियर, v इज गिवन हियर and n it means that frequency is not given, so f or n equal to v by lambda. So 3 into 10 to the power 8 by 600 नैनोमीटर। तो 600 नैनोमीटर को यदि हम मीटर में कन्वर्ट कर दें तो 600 इंटू 10 टू द पावर माइनस 9 हो जाएगा। और अगर ये डबल जीरो को ये करे तो 6 इंटू 10 टू द पावर 7 हो जाएगा। तो लेट्स सी द एक्सप्लेनेशन ऑफ दिस क्वेश्चन। इस क्वेश्चन के एक्सप्लेनेशन को देख लीजिए। ऑलरेडी यहाँ पर एक्सप्लेनेशन है, तो बस वही फार्मूला को रिकॉल किया गया है। शी इक्वल टू न्यू लैम्बडा, फ्रीक्वेंसी को न्यू के द्वारा, ग्रीक लेटर न्यू के द्वारा डिनोट किया जाता है। देयरफॉर न्यू इक्वल टू सी बाय लैम्बडा। सी का वैल्यू ऑलरेडी यहाँ पर दिया हुआ है और लैम्बडा का भी वैल्यू दिया हुआ है। तो इन दिस क्वेश्चन आस्क अस व्हाट इज द वैल्यू ऑफ न्यू। तो 3 इंटू 10 टू द पावर 8 आपका सी का वैल्यू है और 6 इंटू 10 टू द पावर 7 हो जाएगा, क्योंकि 600 नैनोमीटर को अगर मीटर में हम कन्वर्ट करते हैं तो 6 इंटू 10 टू द पावर 7 मीटर हो जाएगा। आफ्टर द प्रॉपर कैलकुलेशन वी गेट 0.5 इंटू 10 टू द पावर 15। अगर इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट कर दें तो 5 इंटू 10 टू द पावर 14 हर्ट्ज हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपका 5 इंटू 10 टू द पावर 14 हर्ट्ज हो जाएगा। लेट्स सी कौन सा ऑप्शन में ये है। तो 5 इंटू 10 टू द पावर 14 हर्ट्ज यही है आपका, तो ये ऑप्शन बी में है। तो द करेक्ट ऑप्शन ऑफ द क्वेश्चन नंबर 1 विल बी बी। तो क्वेश्चन नंबर 1 का करेक्ट ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। Hope that there is no problem to understand the answer of this question. Let's see question number 2. In this question ask us a pulse. ये भी आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, कैरी 1 मार्क। और यहाँ पर 4 ऑप्शन है। आउट ऑफ दिस 4 ऑप्शन लेट्स सी विच विल बी करेक्ट और ऑल ऑफ दिस करेक्ट। तो ये या सभी करेक्ट है या कोई एक करेक्ट है, तो इसको भी देख लेते हैं। इज ए शॉर्ट ड्यूरेशन डिस्टर्बेंस डज नॉट रिपीट, ऑल ऑफ दीज कैन ट्रेवल। तो देख लीजिए यहाँ पर द एक्सप्लेनेशन ऑफ द क्वेश्चन, ऑल ऑफ दीज। एक्सप्लेनेशन इस तरह से है
Pulse is a short duration disturbance. It is correct. Pulse does not repeat. Pulse is formed in a small portion and pulse disturbance is momentary. So the correct option of the question number 2 will be C. क्वेश्चन नंबर 2 का आपका करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा. लेट्स सी क्वेश्चन नंबर 3. क्वेश्चन नंबर 3 को हम लोग देख लेते हैं. दिस इज द क्वेश्चन नंबर 3. इन विच ऑफ द फॉलोइंग मीडियम स्पीड ऑफ साउंड इज मैक्सिमम. बोलता है कि कौन सा मीडियम में साउंड का स्पीड जो है मैक्सिमम होता है. ऑप्शन नंबर 1 आपका अल्मुनियम है. ऑप्शन नंबर 2 आपका वाटर है. ऑप्शन नंबर 3 आपका एयर है और ऑप्शन नंबर 4 आपका हीलियम है. तो यहाँ पर देखें, अगर इसको कैटेगराइज कर देते हैं तो अल्मुनियम आपका सॉलिड हो जाएगा, वाटर लिक्विड हो जाएगा, एयर एंड हीलियम आपका गैस हो जाएगा. तो वी नो दैट द स्पीड ऑफ द साउंड इज मैक्सिमम इन द सॉलिड. तो सॉलिड यहाँ पर अल्मुनियम ही है. तो करेक्ट ऑप्शन आपका ये हो जाएगा. होप दैट देयर इज नो प्रॉब्लम टू अंडरस्टैंड द आंसर ऑफ द क्वेश्चन नंबर 3. क्वेश्चन नंबर 3 के आंसर को समझने में कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा. यदि आपको साउंड का वेलोसिटी का आइडिया सॉलिड लिक्विड गैस में है तो आप इस क्वेश्चन को इजीली आंसर कर सकते हैं. अदरवाइज यू हैव प्रॉब्लम टू पिक आउट द करेक्ट ऑप्शन. लेट्स सी क्वेश्चन नंबर 4. इंफ्रासोनिक साउंड इज प्रोड्यूस्ड बाय. अब बोलता है कि इंफ्रासोनिक साउंड किसके द्वारा उत्पन्न किया जाता है. तो रिनोसर्स, डॉग्स, रेट्स, बैट्स. करेक्ट ऑप्शन तो आपका रिनोसर्स ही होगा. तो लेट्स सी द एक्सप्लेनेशन. क्वेश्चन नंबर 3 और 4 के एक्सप्लेनेशन को देख लीजिए. एक्सप्लेनेशन देखिए वही है. द स्पीड ऑफ साउंड इज फास्टर इन सॉलिड इन कंपैरिजन टू लिक्विड एंड गैसियस मीडियम. तो अल्मुनियम ही यहाँ पर सॉलिड है, बाकी जो है आपका गैसियस स्टेट में है. इसीलिए आपका क्वेश्चन नंबर 3 का करेक्ट ऑप्शन ए हो गया था. रिनोसर्स होगा क्वेश्चन नंबर 4 में बताए. एक्सप्लेनेशन इज इन दिस वे. रिनोसर्स communicate with one another by using infrasonic sound of frequency as low as 5 Hz. तो 5 Hz से नीचे के फ्रीक्वेंसी को भी ये क्या है यूज करता है. कौन? तो रिनोसर्स. तो लेट्स सी देयर इज नो प्रॉब्लम टू अंडरस्टैंड द explanation of the question number 4. Therefore correct option of question number 4 is A. तो क्वेश्चन नंबर ए का करेक्ट ऑप्शन आपका 4 ही होगा. ऑलरेडी हम लोग यहाँ डिस्कस कर चुके हैं. विच वेव प्रॉपर्टी डिटरमाइन लाउडनेस. अब आपका अगर साउंड के प्रॉपर्टी के बारे में आइडिया है तो ये क्वेश्चन साउंड के प्रॉपर्टी से रिलेटेड है. तो वी हैव नो प्रॉब्लम टू आंसर द क्वेश्चन ऑफ क्वेश्चन नंबर 5. क्वेश्चन नंबर 5 का पहला ऑप्शन आपका है एम्पलीट्यूड, फिर पिच है, फिर फ्रीक्वेंसी है और फिर यहाँ लिखता है ऑल ऑफ दीज. तो लेट्स सी द एक्सप्लेनेशन ऑफ क्वेश्चन नंबर 5. क्वेश्चन नंबर 5 के एक्सप्लेनेशन को देख लीजिए. लाउडनेस ऑफ साउंड डिपेंड्स अपॉन एम्पलीट्यूड. मोर द एम्पलीट्यूड ऑफ ए वेव मोर इज द लाउडनेस प्रोड्यूस्ड. एम्पलीट्यूड इज द मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट ऑफ द पार्टिकल फ्रॉम इट्स मीन पोजीशन. तो यहाँ पर एक्सप्लेनेशन से क्लियर हो जाता है कि एम्पलीट्यूड इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द लाउडनेस. एम्पलीट्यूड जितना ही ज़्यादा होगा लाउडनेस आपको उतना ही ज़्यादा मिलेगा. तो इट मीन्स दैट एम्पलीट्यूड से ही पता चलेगा कि मतलब साउंड के लाउडनेस के बारे में. सो द करेक्ट ऑप्शन ऑफ द क्वेश्चन नंबर 5 will be 6. Sorry, A. 5 will be A. The correct option of the question number 5 will be A, and this is the amplitude. Let's see the question number 6. Sometimes sound produced by bats, dolphins are.
तो hope that there is no problem to understand this question. This is very easy question. तो sometimes sound produced by the bats and dolphin. डॉल्फिन और बेट्स के द्वारा जो साउंड प्रोड्यूस किया जाता है वो आपका क्या होता है, देखिए ऑल ऑफ दिस दिया है, अल्ट्रासोनिक दिया है, अल्ट्रावायलेट दिया है, इंफ्रासोनिक दिया है। तो अगर अल्ट्रासोनिक भी होगा, अल्ट्रावायलेट भी होगा और इंफ्रासोनिक भी होगा तो हम लोग यहाँ पर लिख देंगे ऑल ऑफ दिस। बट वी नो दैट डॉल्फिन और बेट्स के द्वारा जो साउंड प्रोड्यूस किया जाता है वो अल्ट्रासोनिक होता है। सो द करेक्ट ऑप्शन ऑफ द क्वेश्चन नंबर 6 will be B. Hope that there is no problem to understand the explanation or answer of the question number 6. Let's see explanation. इसके भी explanation को देख लीजिए। अल्ट्रासोनिक का एक्सप्लेनेशन बताता है साउंड फ्रीक्वेंसी above 20,000 Hz is known as the ultrasonic, which are produced by bats and dolphins. It means that 20 to 20,000 Hz जो है आपका ऑडिबल साउंड है और above 20,000 आपका अल्ट्रासोनिक है और बिलो 20 आपका इंफ्रासोनिक है। तो बैट्स या डॉल्फिन के द्वारा जो साउंड प्रोड्यूस किया जाता है वो above 20,000 होता है, तो सो इट इज अल्ट्रासोनिक। Hope that there is no problem to understand the explanation of this question. Let's see the question number 7. Question number 7 को हम लोग देख लेते हैं। दिस इज द क्वेश्चन नंबर 7। अभी ऑडिबल रेंज के बारे में चर्चा किए, 20 to 20,000 होगा, तो लेट्स सी विच इज द करेक्ट ऑप्शन। और तो करेक्ट ऑप्शन 20 to 20,000 होगा। द ऑडिबल रेंज ऑफ फ्रीक्वेंसीज फॉर नॉर्मल ह्यूमन बीइंग्स इज 20 to 20,000 हर्ट्ज। अभी क्वेश्चन नंबर 6 के एक्सप्लेनेशन में भी हमने इसको चर्चा किया। सो द करेक्ट ऑप्शन ऑफ क्वेश्चन नंबर 7 विल बी बी। Let's see question number 8. What is the audible range of the average human ear? तो एक्चुअली में ही क्वेश्चन को रिपीट कर दिया, 20 to 20,000 हर्ट्ज। What is one complete oscillation? आप लोगों के द्वारा इस क्वेश्चन का आंसर लिखा गया था, तो वो आंसर जो था आपका विथ रेस्पेक्ट टू मैकेनिक्स था। अब साउंड में क्या होता है, कंप्रेशन और रेयरफेक्शन को लेकर के चलता है, तो वहाँ पर इसको क्लियर करना पड़ता है ऑसिलेशन को। तो ये ऑडिबल रेंज तो समझ में आ गया, 20 to 20,000 हर्ट्ज। क्वेश्चन नंबर 9 के एक्सप्लेनेशन या आंसर को देख लेते हैं और 8 पर भी थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं। तो 20 हर्ट्ज टू 20,000 हर्ट्ज, द चेंज इन डेंसिटी फ्रॉम वन मैक्सिमम वैल्यू टू द मिनिमम वैल्यू, one maximum value to the minimum value and again to the maximum value makes one complete oscillation. टू एंड फ्रो यहाँ नहीं होगा, यहाँ पर देखिए मैक्सिमम वैल्यू से अगर हम शुरू करते हैं और फिर से मिनिमम वैल्यू में आते हैं और फिर अगेन मैक्सिमम वैल्यू में पहुंच जाते हैं, तो हम लोग उसको बोलेंगे वन कंप्लीट ऑसिलेशन। The answer of this question will be also in this way. The change in density from one maximum के जगह minimum अगर आप लिख देते हैं तो one minimum value to the maximum value and again to minimum value makes one complete oscillation. तो that is depend upon your will, आपके इच्छा पर निर्भर करता है कि आप इस क्वेश्चन के आंसर किस तरह से कर सकते हैं। केवल आपको ये जानकारी रखना है, यदि आप यहाँ मैक्सिमम से शुरू किए तो मिनिमम और अगेन मैक्सिमम, अगर आप यहाँ मिनिमम से शुरू करेंगे तो मिनिमम, मैक्सिमम एंड अगेन मिनिमम। तो होप दैट देयर इज नो प्रॉब्लम टू अंडरस्टैंड द आंसर ऑफ द क्वेश्चन नंबर 9। क्वेश्चन नंबर 9 के आंसर को समझने में कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा। लेट्स सी द क्वेश्चन नंबर 10। क्वेश्चन नंबर 10 को देख लेते हैं। दिस इज द क्वेश्चन नंबर 10। क्वेश्चन नंबर 10 में एक फिगर भी है आपका। आई एम गोइंग टू रीड द क्वेश्चन नंबर 10। इन द एक्सपेरिमेंट ऑन स्टडिंग द लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड, द ट्यूब फेसिंग द clock is placed as shown.
the position of the second tube at which the ear will get the best reflected sound is obtained when theta equals, ये थीटा है तो थीटा का वैल्यू क्या होगा कि हमको बेस्ट साउंड मिलेगा। तो लेट्स सी द आंसर ऑफ द क्वेश्चन नंबर 10। ये आपका क्लॉक है और ये आपका ईयर है। तो लेट्स सी द आंसर ऑफ द क्वेश्चन नंबर 10। दिस इज द answer of the question number 10 according to the law of reflection. Law of reflection say we know that angle of incidence equal to angle of reflection. So from figure it is clear that since angle of incidence is 40 degree, theta is the angle of reflection should be 40 degree. तो angle of reflection equal to एंगल ऑफ इंसिडेंस, अगर इंसिडेंस 40 डिग्री है तो बेस्ट साउंड के लिए एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन भी होना चाहिए 40 डिग्री। तो हाउ दैट देयर इज नो प्रॉब्लम टू अंडरस्टैंड द सॉल्यूशन और आंसर ऑफ द क्वेश्चन नंबर 10। लेट्स सी द क्वेश्चन नंबर 11। क्वेश्चन नंबर 11 को हम लोग देख लेते हैं। आई एम गोइंग टू रीड द क्वेश्चन नंबर 11। कैलकुलेट द वेवलेंथ of a sound wave whose frequency is 220 Hz and speed is 440 meter per second in a given medium. This question carry 3 mark. ये क्वेश्चन आपका 3 मार्क्स के लिए है और ये एक न्यूमेरिकल प्रॉब्लम है और यहाँ पर बोल रहा है कैलकुलेट द वेवलेंथ। तो हम लोग नो दैट स्पीड, फ्रीक्वेंसी एंड वेवलेंथ आर इंटर रिलेटेड टू ईच अदर, एक दूसरे से अंतर संबंधित है। तो वी नो दैट स्पीड इक्वल टू फ्रीक्वेंसी इनटू वेवलेंथ। तो यहाँ पर वेवलेंथ नहीं है तो इट मीन्स दैट वेवलेंथ इक्वल टू स्पीड बाय फ्रीक्वेंसी हो जाएगा। तो 440 को अगर 220 से डिवाइड करते हैं तो 2 आ जाएगा और वेवलेंथ का ऐसा यूनिट मीटर होता है तो वेवलेंथ विल बी मीटर। तो वेवलेंथ आपका 2 मीटर हो जाएगा। एक्चुअली में ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जैसा लगता है बट थोड़ा सा कुछ स्टेप को फॉलो करना है क्योंकि ये क्वेश्चन आपका 3 मार्क्स के लिए है। तो लेट्स सी द न्यूमेरिकल सॉल्यूशन ऑफ द क्वेश्चन नंबर 11। क्वेश्चन नंबर 11 के न्यूमेरिकल सॉल्यूशन को देख लीजिए। तो फर्स्ट ऑफ ऑल वी रिकॉल द फार्मूला b इक्वल टू न्यू लेमड़ा and lambda equal to 440 by 220 and this one cancelled out and 22 2 ja 44, therefore lambda equal to 2 meter when v equal to v is in meter per second or nu in hertz. So we have no problem to understand the numerical solution of the question number 11। क्वेश्चन नंबर 11 जो एक न्यूमेरिकल प्रॉब्लम था तो इसके सॉल्यूशन को समझने में कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा। लेट्स सी द क्वेश्चन नंबर 12। क्वेश्चन नंबर 12 को देख लेते हैं। आई एम गोइंग टू रीड द क्वेश्चन नंबर 12। हाउ डू बैट्स यूज अल्ट्रासाउंड टू कैच ए प्रे, मतलब अपने शिकार को पकड़ने के लिए bats, it means that in our Hindi language this one is known as the चमगादड़। तो चमगादड़ को अपना शिकार पकड़ने के लिए कैसे उपयोग करता है अल्ट्रासाउंड को। तो लेट्स सी द आंसर ऑफ द क्वेश्चन नंबर 12। क्वेश्चन नंबर 12 के आंसर को देख लीजिए। बैट्स emit high pitched ultrasonic squawks while flying and listen to the echo produced by the reflection of their squawks from the prey and return to bat's ear as shown in figure. The nature of the reflections tells the bat where the obstacle or prey is and what it is like. So this is the answer of the question number 12। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर 12 का आंसर है।
लेट्स सी द क्वेश्चन नंबर 13। क्वेश्चन नंबर 13 को देख लेते हैं, विच कैरी 3 मार्क्स। क्वेश्चन नंबर 13 भी आपका 3 मार्क्स के लिए। व्हाट इज रिवर्बरेशन, व्हाट इज डन टू रिड्यूस इट। यहाँ पूछ रहा है कि रिवर्बरेशन क्या है और इसको रिड्यूस कैसे किया जाए, इसके बारे में पूछा जा रहा है। लेट्स सी द आंसर ऑफ द क्वेश्चन नंबर 13। क्वेश्चन नंबर 13 के आंसर को हम लोग देख लेते हैं। सो दिस इज द क्वेश्चन नंबर 13। द आंसर ऑफ द क्वेश्चन नंबर 13 इज द रिपीटेड रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड दैट रिजल्ट्स in the persistence of sound is called as reverberation. We can reduce reverberation by, पहला आपका है covering roofs and walls of auditorium with sound absorbing materials. रिवर्बरेशन को आप कैसे रिड्यूस कर सकते हैं, तो रूफ्स को कवर कर दिया जाता है। किसके रूफ्स को, तो वॉल्स ऑफ द ऑडिटोरियम विथ साउंड अब्जॉर्बिंग मटेरियल, और ऑडिटोरियम के वॉल में साउंड एब्जॉर्बिंग मटेरियल लगा दिया जाता है। दूसरा है सीट मटेरियल इज ऑल्सो सेलेक्टेड ऑन द बेसिस ऑफ साउंड एब्जॉर्बिंग प्रॉपर्टी। So this is the answer of the question number 13. Hope that there is no problem to understand the answer of the question number 13. Let's see the question number 14. Question number 14 को देख लेते हैं। I am going to read the question number 14. A sound wave of wavelength 0.332 meter has a time period 10 to the power minus 3 second. If the time period is decreased to 10 to the power minus 4 second, calculate the wavelength and frequency of new wave. This question carry 3 marks. ये भी आपका एक न्यूमेरिकल प्रॉब्लम है, तो आइए इस न्यूमेरिकल प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। Let's see the solution of the question number 14. So given wavelength आपका दिया हुआ है, time period of the wave given, therefore we know that frequency of the wave, which is generally denoted by the Greek letter nu, equal to 1 by t. So 1 by 10 to the power minus 3 equal to 10 to the power 3, and 10 to expand of the 10 to the power 23 equal to 1000 hertz. We have lambda and we have what, frequency, then we have no problem to find out the speed. Therefore velocity of the wave equal to nu into lambda. तो न्यू का वैल्यू आपका 1000, लैम्बडा का वैल्यू 0.322। आफ्टर द मल्टीप्लीकेशन वी गेट 332 मीटर पर सेकेंड। इन ए गिवन मीडियम द वेलोसिटी ऑफ साउंड वेव रिमेन सेम। होप दैट देयर इज नो प्रॉब्लम टू अंडरस्टैंड द numerical solution or solution of this numerical problem. Let's see. New time period of new wave is 10 to the power minus 4 equal to nu equal to, or frequency equal to nu dash equal to 1 by t dash equal to 1 by 10 to the power minus 4 equal to 10,000 hertz. Therefore wavelength of the new wave equal to velocity or speed by frequency. So 332 by 10,000, 332 divided by 10,000, then we get 0.0332 meter. Hope that there is no problem to understand the solution of the question number 14. Now I am going to answer the last question of this test paper, which is question number 15. ये क्वेश्चन नंबर 15 आपका कैरी 5 मार्क्स, 5 मार्क्स के लिए है। व्हाट इज मीन्ड बाय द रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड, रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड के बारे में पूछा जा रहा है। डिस्क्राइब एन एक्टिविटी टू स्टडी द रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड, एक एक्टिविटी को डिस्क्राइब करने के लिए बोला जा रहा है। किसके लिए, तो रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड के स्टडी के लिए। स्टेट द लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड।
So question number 15 has 3 parts. Let's answer the question number 15 which carry 5 marks. तो क्वेश्चन नंबर 15 को आंसर करने जा रहे हैं. दिस इज द लास्ट क्वेश्चन ऑफ दिस टेस्ट पेपर. द phenomenon of bouncing back of a sound wave from a surface, example for going from one medium to the same medium after striking the sound medium, is known as reflection of sound. Hope that there is no problem to understand this statement. इस स्टेटमेंट को समझने में कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा जो डिफाइन करता है रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड. द कंसिडर्ड एक्टिविटी, द स्टेटमेंट ऑफ द कंसिडर्ड एक्टिविटी इज इन दिस वे. टेक 2 identical pipes as shown in figure. The length of the pipe should be sufficiently long. Arrange them on a table near a wall. Put clock, this is the clock, put clock near the open end of the one pipe as shown in figure. Adjust the position of the pipe to hear best sound of clock. Now measure the angles of incidence and reflection and see the relationship between the angles. The angles of incidence and the angle of reflection of sound are found to be equal. 1. Also, tubes are placed normal to the vertical reflector and the reflected wave lie on the same plane, hence law of reflection are verified. लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन के दो ही लॉज होते हैं. फर्स्ट, द एंगल ऑफ इंसिडेंस ऑफ साउंड वेव इज ऑलवेज इक्वल टू द एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन ऑफ द साउंड वेव. द इंसिडेंट साउंड वेव, रिफ्लेक्टेड साउंड वेव and the normal to the reflecting surface at the point of incidence all lie in the same plane. So this is the answer of the question number 15. Hope that there is no problem to understand the answer of the question number 15. Question number 15 के आंसर को समझने में कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा. Hope that this answer question will be useful to the students who are studying in class 9 and going to write summative assessment 2 or annual examination in the coming days of any board, CBSE, JAC or other board whose medium of instruction is English. If you think that this answer question is useful, please do share other students of your surrounding so that they could take benefit of this answer question or answer question of this test paper, which is prepared in the view of or in the point of view of annual examination or summative 2 assessment. Once again, I thanks to all of you. Thank you very much to stay with me till the answer of the last question of this test paper. तो धन्यवाद, आप हमारे साथ इस टेस्ट पेपर के अंतिम क्वेश्चन के उत्तर तक रहे. यदि आपको लगता है कि यह वीडियो लेक्चर क्लास 9 में पढ़ने वाले विद्यार्थियों के लिए उपयोगी हो सकता है तो आप अपने अगल बगल के क्लास 9 के विद्यार्थियों के साथ इस वीडियो लेक्चर को साझा कर दें. उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद. Once again, I thanks to all of you. Thank you very much.